وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء تمام قسم کی تعریف کبریائی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و سازوار ہے جس نے ہم تمام بنی نوع انسان کو اور اس دنیا کے اندر موجود ساری چیزوں کو صرف اور صرف 6 دنوں کے اندر پیدا کیا لاکھوں درود و سلام ہو اللہ کے تمام برگزیدہ بندوں پر خصوصاً میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی کوششوں سے اسلام ہم تک پہنچا اور آج ہم اسلام کے سائے تلے اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں محترم حضرات و خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ ابراہیم کی ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے اللہ تبارک و تعالی اس آیت کے اندر اہل ایمان کے بارے میں فرما رہا ہے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا والآخرہ کہ اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو قول ثابت کے ذریعے ثابت قدم رکھتا ہے فی الحیاۃ الدنیا والآخرہ دنیاوی اور اخروی دونوں زندگی میں ویضل اللہ الظالمین اور اللہ تبارک و تعالی ظالموں کو گمراہ کرتا ہے وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ اور اللہ تبارک و تعالی جو چاہتا ہے کرتا ہے محترم بھائیو اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے دنیاوی اور اخروی دونوں زندگیوں کا تذکرہ بیان فرمایا اس آیت کے اندر اخروی زندگی سے مراد قبر کی زندگی ہے قبر یہ وہ گھر ہے جہاں ہر ایک انسان کو ایک نہ ایک دن اس عارضی دنیا اور اس عارضی زندگی کو چھوڑ کر اس گھر کا سفر کرنا ہے اس گھر کے لیے اپنے آپ کو رواں دواں کرنا یہ گھر دنیا کے گھر سے مختلف ہے
इस घर के अंदर वही इंसान कामयाब होगा और ये घर उसी इंसान के लिए रोशन और मुनव्वर होगा जो इंसान इस दुनिया के अंदर नेक होंगे, नेक आमाल किए होंगे। अगरचे कि वो दुनियावी एतबार से उनके पास पैसे नहीं होंगे, वो दुनियावी एतबार से फ़कीरी की ज़िंदगी गुजारे होंगे, वो दुनियावी एतबार से लाचार और मजबूर होंगे, लेकिन अगर वो नेक और सालेह बंदा इस दुनिया के अंदर नेक आमाल किए होंगे तो उनके लिए ये घर रोशन और मुनव्वर होगा। इसके बरक्स अगर इंसान इस दुनिया के अंदर बड़ा ही मालदार हो जाए, दुनिया के अंदर उनके पास दुनिया की सारी चीज़ें मयस्सर हों, ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारे, दुनिया का घर कितना ही रंगीन क्यों ना हो जाए, अगर इस दुनिया के अंदर वो बुरा बन करके बुरे आमाल करके जाएगा तो ये दुनिया का, दुनिया की दौलत, दुनिया का ये घर और दुनिया का ये जाहो मनसब इंसान को काम नहीं आएगा, बल्कि वो घर उनके लिए अंधेरा रहेगा और इंसान वहाँ अपने आप को कुछ भी नहीं कर सकता। कब्र इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला बंदे को या तो आज़ाब देगा या बंदे को अल्लाह तबारक व तआला अज़ाब किए बगैर उसके लिए जन्नत का ठिकाना उसे दिखा देगा। कब्र इसको दुनिया की आखरत की सबसे पहली मंजिल करार दिया गया। आखरत की जितने भी मंजिलें हैं उसमें से सबसे पहली मंजिल इंसान का जो है वो आखरत, आखरत का घर, आखरत की मंजिलों में से सबसे पहली मंजिल कब्र को करार दिया गया। क्यों? किसी ने कहा कि ममात फ़कद क़ामत क़ियामत, कि जो इंसान जब उसकी रूह कब्ज हो जाती है तो समझिए कि उसके ऊपर क़यामत कायम हो गई, और क़यामत का कायम होना यहाँ से उसकी आखरत की ज़िंदगी यानी उसकी जो दूसरी ज़िंदगी है और जो दायनी ज़िंदगी है वहाँ से शुरुआत शुरू हो जाती है, और सबसे पहली ज़िंदगी आखरत की सबसे पहला घर, सबसे पहली ज़िंदगी कब्र के घर से शुरू हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा अपने सहाबा के साथ कब्रिस्तान तशरीफ़ ले गए किसी की तदफीन में शिरकत के लिए। जब आप कब्रिस्तान पहुँचे तो आपने देखा कि अभी कब्र तैयार नहीं हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह ज़मीन पर बैठ गए, आपके अतराफ़ सहाबा बैठ गए, आपके हाथ में एक लकड़ी थी, उस लकड़ी से आप ज़मीन को कुरेच रहे थे, ज़मीन की मिट्टी को आप कुरेद रहे थे और आपके आंखों से आंसू जारी था। आप इस कदर रोए, आपके आंखों से इस कदर आंसू निकला कि आपकी पूरी की पूरी दाढ़ी भीग गई और उस दाढ़ी से पानी टपक कर ज़मीन के ऊपर जिस मिट्टी को आप कुरेद करके निकाले थे वो सारी की सारी मिट्टी गीली हो गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से खिताब करते हुए कहा, आपने सहाबा को आवाज़ देते हुए कहा, या इख्वानी अइद्दू लिमिस्ली हाज़ा, कि ऐ मेरे भाइयों इस ज़िंदगी के लिए तैयारी करो, हर एक को यहाँ पर एक न एक दिन आना है, हर एक को एक न एक दिन इस छोटे से घर के अंदर अपने आप को बंद करना है और अपने आप को यहाँ आकर के इस खाक के अंदर सुपुर्द करना। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरे और आपके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी सारे गुनाह माफ़ हो चुके थे, अल्लाह ने आपको मासूम अनिल खता का लकब दे चुका था, लेकिन आप फिर भी कब्र के इस घर के अंदर होने वाले आज़ाबात से और कब्र के इस अंधेरे घर से इस कदर खौफज़दा हैं कि आप उस वहाँ कब्रिस्तान पर बैठकर आप ज़ारो क़तार रो रहे हैं, इस कदर रो रहे हैं कि आपकी दाढ़ी पूरी भीग चुकी है और दाढ़ी से पानी निकल करके आपके ज़मीन पर जो मिट्टी आपने कुरेद करके रखी थी वो सारी की सारी मिट्टी गीली हो चुकी है। इसीलिए हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि दो रातें और दो दिन ऐसे हैं
जिसे न तो इंसान इससे पहले देखे होंगे, अल्लाह के मखलूक यानी अल्लाह के बंदे हम इंसान न तो कभी इसके बारे में सुने हैं और न सुनेंगे, इससे पहले न तो हम सुनेंगे और न तो सुने हैं। वो दो रातें और दो दिन कौन सी है? पहली रात कब्र की रात, कब्र की रात। इंसान जो पहली रात कब्रस्तान में जाकर के गुजारता है, कभी उस जिंदगी के बारे में वो कैसी जिंदगी होगी, वहाँ इंसान के साथ क्या मामला होगा, वहाँ इंसान को किस तरह के आजाब दिए जाएंगे, उनके साथ क्या मामला किया जाएगा, उस रात के बारे में इंसान कभी कुछ नहीं सोचा होता है, कभी कुछ नहीं सोचा होता है, कोई फिक्र नहीं किया होता है कि वो रात जिसके अंदर अकेले रहना होता है। क्योंकि दुनियावी जिंदगी में इंसान अपने माँ बाप के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ रातें गुजारता है, रातों को बसर करता है, लेकिन ये रात आपको अकेली गुजारनी होगी। तो ये रात कैसी होगी, इस सिलसिले में इंसान कभी सोचता भी नहीं है। और हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, न तो इंसान इससे पहले उसको फिर इस रात के बारे में सोचने का मौका मिलेगा। और एक रात, वो रात जिसकी दूसरी सुबह अल्लाह तबारक व तआला कयामत कायम कर देगा, जिसकी सुबह अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से कयामत कायम हो जाएगी, वो रात भी कैसी रात होगी, उस रात इंसान कब्र के अंदर किस हालत में होंगे, या इस जमीन पर जो लोग जिंदा होंगे वो रात कितना खतरनाक और भयानक होगा, उस रात के बारे में ये भी इंसान कभी न सोचा था और न इंसान को उसके बाद सोचने का मौका मिलेगा। तो ये दो रातें हैं, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जिन रातों के बारे में इंसान न तो कभी इससे पहले सोचा होता है और न उसके बाद उसको सोचने का मौका मिलता है। और दो दिन जिसके बारे में इंसान ना तो कभी सुना होगा और ना इंसान को उसके बाद सुनने का मौका मिलेगा। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि सबसे पहला दिन जिस दिन इंसान के पास अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरिश्ते उसके पास खुशखबरी लेकर के आएंगे। क्या खुशखबरी लेकर के आएंगे? पैसे की खुशखबरी? क्या खुशखबरी लेकर के आएंगे? कार खरीदने की खुशखबरी, बंगले खरीदने की खुशखबरी? नहीं, कल कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरिश्ता आपके पास जिस चीज की खुशखबरी लेकर के आएगा, या तो इंसान वो खुशनसीब होगा या तो वो बड़ा ही बदनसीब होगा। अल्लाह के फरिश्ते आकर के हमारे पास सबसे पहला दिन जो खुशखबरी लेकर के आएगा वो ये कि अल्लाह के फरिश्ते हमसे कहेगा कि तू जन्नती है, और अल्लाह के फरिश्ते हमसे कहेगा तू जहन्नमी है। किसी इंसान के बारे में अल्लाह के फरिश्ते किसी को ये खुशखबरी देगा कि तू जन्नती है, अल्लाह ने तेरे हक में जन्नती होने का फैसला सुना दिया है और तू खुश हो जा। अब किसी को अल्लाह के फरिश्ते ये खुशखबरी सुनाएंगे, ये कहेंगे कि तू बड़ा ही बदनसीब है, तू दुनिया के अंदर क्या करके आया ना आया, कौन सा अमल किया नहीं किया, तेरी कैसी जिंदगी गुजरी ना गुजरी, अल्लाह ने तेरे हक में जहन्नमी होने का फैसला सुना दिया है, अब तू जहन्नमी है, तू जहन्नम के अंदर जाएगा, वहां तू जलेगा, वहीं तू जिंदगी गुजारेगा, दुनियावी तकलीफ से भी कई ज्यादा सख्त यहाँ तकलीफें तुम्हें महसूस होंगी। ये पहला दिन होगा जब अल्लाह के फरिश्ते हमारे पास जन्नती और जहन्नमी होने की खुशखबरी और बशारत लेकर के आएगा। और दूसरा दिन, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, वो दिन जिस दिन अल्लाह तबारक व तआला बंदों के हाथों में उसके नाम अमाल थमाएंगे, बंदों के हाथों में उसके नाम अमाल थमाएंगे। ये 60 साल जिंदगी, 70 साल जिंदगी हमारी कैसी गुजरी है या नहीं गुजरी है, हमने यहाँ रह करके क्या किए नहीं किए, अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह रब्बुल आलमीन की फरमा बरदारी किए या नहीं किए, इसका फैसला अल्लाह तबारक व तआला सुनाते हुए हमारे हाथ के अंदर, किसी को दाएं हाथ के अंदर उसका नामे अमाल दिया जाएगा, किसी को उसके बाएं हाथ के अंदर उसका नामे अमाल दिया जाएगा, वो बड़ा ही खुश नसीब इंसान होगा जिस दाएं हाथ के अंदर अल्लाह तबारक व तआला उसका नामे अमाल देगा। यानी समझिए कि 60 साल जिंदगी का वो रिजल्ट, वो सर्टिफिकेट जो आपके हाथ में दिया जाएगा वही आपका फैसला होगा, और जिसके हाथ में दाएं हाथ के अंदर वो नामे अमाल दिया जाएगा वो कितना ही खुश होगा, वो दौड़ते दौड़ते अपने रिश्तेदारों के पास आएगा, अपने दोस्तों के पास आएगा। जिस तरह दुनिया के अंदर अगर इंसान कोई एग्जाम लिखता है, कोई इम्तिहान लिखता है, उसके अंदर अगर उसे अच्छा मार्क्स आ जाता है, अगर वो
स्टेट फर्स्ट कर जाता है या अगर क्लास में भी फर्स्ट कर जाता है तो कितना खुश होता है, अपने वो रिजल्ट लेकर के अपने माँ बाप को, अपने दोस्तों को दिखाने आता है। जरा सोचो वो घड़ी, वो कयामत का दिन जिस दिन अल्लाह तबारक व तआला आपको आपके हाथ में आपके साथ सारा जिंदगी का वो रिजल्ट आपके दाएं हाथ के अंदर थमाएगा, जिसके बाद आपको ना तो कोई रिजल्ट दिया जाएगा ना तो उसके बाद आपसे कोई सवाल पूछा जाएगा और आपको जन्नती होने का वो सर्टिफिकेट रहेगा, तो आप क्या कहेंगे? अपने घर वालों के पास आएंगे, कहेंगे कि देखो भाई ये मेरा नामे अमाल है, मैं कामयाब हो गया, मैं कामयाब हो चुका हूँ, मैं जन्नती हो चुका हूँ, अल्लाह ने मेरे हक में जन्नती होने का फैसला कर दिया है, जिसका ये सर्टिफिकेट बोलता सबूत है। और कितना ही बदनसीब वो इंसान होगा जिसके हाथ के अंदर अल्लाह बाएं हाथ के अंदर उसका नामे अमाल देगा। बाएं हाथ के अंदर अगर नामे अमाल दिया जाए तो उसका मतलब ये है कि आपका बेड़ा गर्क हो गया, आपका बेड़ा गर्क हो गया, आप जिंदगी के अंदर सक्सेसफुल नहीं, आप अपनी दुनियावी जिंदगी के अंदर जो कुछ करके आए वो सही नहीं था, आप फेल हो चुके हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास, और आपको उस फेल का एक सर्टिफिकेट आपके दाएं हाथ के अंदर दिया जाएगा, और आप उस वक्त हाय अफसोस अपने हाथ मलेंगे और आप कहेंगे कि काश मुझे ये नामे अमाल आज मेरे हाथ के अंदर ना दिया जाता और अल्लाह तबारक व तआला मुझे ये नामे अमाल ना दिखाता। अफसोस करेंगे इंसान, चेहरा छुपाते हुए फिरेगा। तो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि ये दो रातें और ये दो दिन ऐसे हैं जिसके बारे में इंसान ना तो इससे पहले सो जाता और ना इसके बाद उसको सोचने का मौका मिलेगा। मुहतरम भाइयों, खबर की जिंदगी एक ऐसी जिंदगी है जहाँ इंसान को, अगर इंसान उस जिंदगी के अंदर कामयाब हो जाता है, उस जिंदगी के अंदर आप कामयाब हो जाते हैं तो समझिए कि आखिरत के उसके बाद जितने भी मंजिलें हैं, जितने भी स्टेप्स आने वाले हैं, वो सारे के सारे स्टेप्स आपके लिए आसान से आसान हो जाएगा, आसान से आसान हो जाएगा। और अगर खबर की वो पहली मंजिल जिसे आखिरत की पहली मंजिल करार दिया गया, अगर यहाँ आप पूरी तरह से सक्सेस नहीं होते हैं, अगर यहाँ आप फेल हो जाते हैं, तो इसके बाद आखिरत के जितने भी स्टेप्स हैं, जितने भी मनाजिल हैं, वो मनाजिल इस कब्र के आजाब और तकलीफ से कई ज़्यादा सख्त और ख़तरनाक होगा। इसीलिए जब हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु के पास जन्नत व जहन्नम का तस्किरा होता तो आप उस कदर नहीं रोते जिस कदर आपके पास अगर कब्र का तस्किरा होते और कब्र के पास अगर आप जाते तो आप रोते थे। लोगों ने आपसे पूछा, ऐ उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु, क्या मामला है कि जन्नत व जहन्नम का तस्किरा आपके पास होता है तो आप उतना नहीं रोते हैं, आप उतना फिक्रमंद नहीं होते हैं, आप उतना सीरियस नहीं होते हैं जितना सीरियस के कब्र के तस्किरे के बाद आप हो जाते हैं, या कब्रस्तान आप जाते हैं, किसी कब्र के पास आप खड़े होते हैं और वहाँ खड़े होकर के आप जिस कदर रोते हैं, आपके आंखों से जिस कदर आंसू बहता है और आप जिस कदर फिक्रमंद और सीरियस होते हैं, उस कदर जन्नत व जहन्नम के तस्किरे से नहीं होते हैं। तो हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब देते हुए कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल क़ब्र अव्वल मंज़िल मिन मनाज़िल आखिरा, के कब्र ये आखिरत की मंजिलों में से सबसे पहली मंजिल है। मन नचा, जो शख्स यहाँ कामयाब हो गया, फमा बाद ऐसर मिन, उसके बाद आने वाले जितने भी मंजिलें होंगे वो इससे भी ज्यादा आसान से आसान होगा। और उसके बाद कहा, वमन लम यंज, और अगर कब्र की इस पहली मंजिल में, इस पहले सफर में अगर इंसान यहाँ कामयाब नहीं हुआ, फमा अशद्दु, कहा कि इसके बाद जो भी मंजिलें होंगे कब्र की इस तकलीफ से और इससे कब्र की इस पहली मंजिल से भी कई ज़्यादा सख्त और ख़तरनाक उसके बाद आने वाली मंजिलें होंगी। तो मतलब ये हुआ कि कब्र के अंदर अगर आप कामयाब हो जाते हैं, यहाँ फरिश्ते अगर आपके लिए जन्नत की खिड़कियाँ खोल देते हैं और आपसे ये कह देते हैं कि सो जाओ, कल क़यामत के दिन तुम्हें इसी हालत के अंदर उठाया जाएगा, तो समझिए कि आप कामयाब है। और अगर यहाँ आपके लिए फरिश्ता कह आपके लिए जहन्नम की खिड़की को खोल कर कह दे कि कितना बदबख्त है कि तेरे लिए इस गंदे जगह को मुकर्रर किया गया है और तू सो जा, कल क़यामत के दिन तुझे इसी हालत के अंदर उठाया जाएगा, तो समझिए कि यहाँ से आपका बेड़ा गर्क ना शुरू हो जाएगा, आपकी नाकामी यहीं से शुरू हो जाएगी। इसीलिए खबर के
ताल्लुक से इंसान को फिक्रमंद होना चाहिए, खबर के ताल्लुक से इंसान को अपनी ज़िंदगी के अंदर सोचना चाहिए। इंसान कब सोचेगा, इंसान कब फिक्रमंद होगा खबर के ताल्लुक से? जब हमें ये पूरी तरह यकीन हो जाए, जब हम इस बात पर पूरी तरह यकीन कर ले कि ये दुनिया ये आरजी दुनिया है, यहाँ दिल लगाने का नहीं है, ये दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं है, यहाँ से एक न एक दिन हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास जाना है, और जिसका सफ़र खबर से शुरू होता है, अगर इस एतबार से हम सोचेंगे और खबर के बारे में अगर हम इस एतबार से सोचेंगे तो हम सीरियस होंगे। अगर हम ये भी सोचेंगे कि खबर के अंदर अगर कामयाब नहीं होंगे तो वहाँ किस किस तरह के आज़ाब दिए जाएंगे, तब भी हम खबर के ताल्लुक से अपने आप को फिक्रमंद कर लेंगे। आज के खुतबे के अंदर कब्र के ताल्लुक से ये जो बातें मैं बताई, इसलिए बता रहा हूँ कि कब्र के अंदर इंसान को आज़ाब दिया जाता है, कब्र के अंदर इंसान को सज़ा दी जाती है। उम्मे मुबशिरा फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास आए और मैं उस वक्त बनी नजार के एक बाग के अंदर थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही उस बाग के अंदर दाखिल हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से फौरन निकल गए, और निकलते हुए आपने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला से कब्र की पनाह मांगो, अल्लाह तबारक व तआला से कब्र के आज़ाब से पनाह तलब करो। उम्मे मुबशिर कहती है मैंने अल्लाह के नबी से पूछा क्या कब्र के अंदर इनको आज़ाब भी दिया जाता है? अल्लाह के नबी ने कहा कि कब्र के अंदर इंसान को आज़ाब दिया जाता है, ऐसा आज़ाब, इतना भयानक आज़ाब जिसकी चीख और पुकार इंसान के अलावा दुनिया की जितने भी अल्लाह के मखलूकात हैं हर एक को वो चीख और पुकार सुनाई देती है। अगर इंसान उस चीख और पुकार को सुन ले तो क्या होगा? कब्र के अंदर अल्लाह के नाफरमान बंदे को फरिश्ते जो आज़ाब देते हैं, उन्हें जो मारते हैं और जिसकी वजह से वो चीखते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर इंसान वो चीखों पुकार सुन ले तो फिर अपने मरने वाले को कभी वो दफनाने के लिए कब्रस्तान नहीं जाएगा, बल्कि किसी नाले और गढ़े के अंदर फेंक करके आ जाएगा। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खच्चर के ऊपर बैठे हुए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र एक कब्रस्तान से हुआ, बनी नजार के एक बाग के पास से हुआ जिसके अंदर कुछ कब्रें थीं। अचानक अल्लाह के नबी का जो खच्चर था जिसके ऊपर आप सवार थे वो भिधकने लगा, इधर उधर भागने लगा, करीब था कि अल्लाह के नबी गिर जाते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क्या किसी को मालूम है ये लोग कब मरे? क्या कोई जानता है कि इस कब्र के अंदर जो लोग मदफून हैं वो कब मरे? तो लोगों ने कहा, उनमें से एक ने कहा कि हाँ मुझे मालूम है, ये लोग ज़माने जाहिलियत के अंदर शिर्क की हालत में इनका इंतकाल हुआ। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर मुझे इस बात का खौफ नहीं होता कि तुम लोग अपने मुर्दे को दफनाने के बजाय किसी नाले और गढ़े के अंदर फेंक कर आ जाओगे तो मैं अल्लाह से दुआ करता कि अल्लाह तबारक व तआला तुम लोगों को कब्र के अंदर आज़ाब देने से उस मैयत की जो चीखो पुकार निकलती है, उसकी जो आहो पका होती है, उस आहो पका और चीखो पुकार को तुम्हें सुनाने के लिए कहता। मतलब ये हुआ कि वो चीखो पुकार इंसान को सुनाई नहीं देता है, वो इतना ख़तरनाक होता है कि मशरिक़ व मगरिब तक के जितने भी अल्लाह के मखलूकात हैं इंसान के अलावा हर एक को वो चीज़ सुनाई देती है। इससे हम अंदाज़ा लगा लें कि कब्र का आज़ाब कितना ख़तरनाक होगा। कब्र की वो अंधेरी कोठरी जहाँ हम अगर कामयाब नहीं होंगे तो अल्लाह के फरिश्ते हमें कैसे आज़ाब देंगे, किस किस तरह की सज़ा देंगे। तो आइए हम जानते हैं कि कब्र के अंदर इंसान को जो आज़ाब दिया जाएगा किस बुनियाद पर दिया जाएगा, क्यों उनको आज़ाब दिया जाएगा। एक तो उसका मुजमल और आसान जवाब है कि अल्लाह की नाफरमानी करने की वजह से, अल्लाह के अहकामात की फरामोश करने की वजह से, नमाज छोड़ने की वजह से, बुरे आमाल करने की वजह से इंसान को अल्लाह तबारक व तआला कब्र के अंदर आज़ाब देंगे। लेकिन कुछ मखसूस आमाल है जिसका तस्करा करना मुनासिब है, तभी चल कर के हम कब्र के आज़ाब से अपने आप को बचा सकते हैं और उन आमाल से अपने आप को दूर रख सकते हैं। तो सबसे पहली वजह और सबसे पहला सबब जिसकी वजह से इंसान को कब्र के अंदर आज़ाब दिया जाएगा वो है चुगलखोरी करना, दूसरे अल्फाज में गीबत करना, और पेशाब के छींटे से एहतियात न बरतना। चुगलखोरी, गीबत करना और पेशाब के छींटे से एहतियात न बरतना,
चुगलखोरी और खीबत आज हमारा ये रोज़मर्रा का एक अमल बन गया है। जब तक हम किसी की बुराई बयान ना कर ले, जब तक हम किसी की खीबत ना कर ले, जब तक हम किसी के बारे में कोई बुरा लफ्ज ना निकाल ले, किसी की बुराई बयान ना कर दे, लगता है ऐसा कि हमें हमारा खाना हजम नहीं होता है। और आपको मालूम है कि यही चुगलखोरी आपको कब्र के अंदर आपके लिए अजाब का सबब बनेगा। इसी गीबत की बुनियाद पर, गीबत की जो नुकसान है वो है ही, उनमें उन नुकसान में से सबसे अहम नुकसान और सबसे ख़तरनाक चीज़ जो हमारे लिए है वो ये कि इसी गीबत और चुगलखोरी की वजह से अल्लाह तबारक व तआला हमें कब्र के अंदर आज़ाब देगा। और पेशाब के छींटे से एहतियात ना बरतना। आज हम मुसलमान हैं, हम मुस्लिम नौजवान आज पाकी सफाई के सिलसिले में इतना बेएहतियाती बरतते हैं, इतना भी एहतियाती बरतते हैं कि हमें सही से इस्तिंजा करने का तरीका भी मालूम नहीं होता है। हम सही से अपने इस्तिंजे को पाक और साफ भी नहीं करते हैं। हम मुसलमान इतने पाकी सफाई के ताल्लुक से गफलत बरतते हैं। पेशाब एक मामूली ले लीजिए, जब हम इस्तिंजा करने के लिए जाते हैं, चाहे हम अपने घर में हो, चाहे हम कहीं बाहर किसी ग्राउंड के अंदर हो, किसी सहरा के अंदर सफ़र कर रहे हो, जब भी पेशाब करने के लिए जाए, जब भी आप कज़ाए हाजत के लिए जाए, तो ऐसे वक्त में आपको देखना चाहिए कि आप जो कज़ाए हाजत कर रहे हैं, इस्तिंजा कर रहे हैं, वहाँ आपका वो इस्तिंजा आपके कपड़े के ऊपर तो नहीं आकर के पड़ रहा है, आपके कपड़े के ऊपर आकर तो नहीं पड़ रहा है। अगर आप इससे बेएहतियाती बरतेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला कब्र के अंदर आपको इसकी वजह से भी आज़ाब देगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर दो कब्रों के पास से हुआ, आपने फरमाया इन्नहुमा ला युअज्जिबानी, इन्नहुमा इन्नमा ला युअज्जिबानी वमा युअज्जिबानी फी कबीरिन। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इन दो कब्रों में दोनों को आज़ाब दिया जा रहा है, और जो आज़ाब दिया जा रहा है, सज़ा दी जा रही है, किसी बड़ी बात की वजह से नहीं है, कोई इतना बड़ा अमल नहीं था जिससे उसे बचना और जिस अमल को करना उसके लिए मुश्किल था। अल्लाह के नबी ने फरमाया अम्मा अहदुहुमा फकान यमशी बिन नमीमा, यमशी बिन नमीमा, रहा उनमें से एक जिसे आज़ाब उसके कब्र के अंदर दिया जा रहा है, उसकी आदत ये थी, उसके अंदर बुराई ये थी कि वो दुनिया के अंदर चुगलखोरी क्या करता था, दुनिया के अंदर गीबत क्या करता था, दूसरों दो आदमियों के दरमियान लड़ाने का काम क्या करता था, उसकी बात उसके पास, उसकी बात उसके पास, और झूठी बातें लेकर के दूसरों के दरमियान, एक दूसरे के दरमियान फसाद फैलाने और नफरत पैदा करने का काम क्या करता था। इसी नमीमा और गीबत की वजह से उसे कब्र के अंदर आजाब दिया जा रहा है। और दूसरा आदमी जिसे कब्र के अंदर आजाब दिया जा रहा है, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि उनमें से दूसरा वो आदमी है जो पेशाब के छींटे से एहतियात नहीं बरतता था, उससे इज्तिनाब नहीं करता था। दूसरा अमल जिसकी वजह से कब्र के अंदर, या दूसरा सबब जिसकी वजह से कब्र के अंदर हमें आजाब दिया जाएगा, वह है कुरान ना पढ़ना और नमाज छोड़ना। कुरान न पढ़ना और कुरान नमाज छोड़ना, ये दो अमल है जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला कब्र के अंदर हमें अजाब देगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज नमाज कुरान ये दो चीज़ें ले लीजिए, हम में से कौन है जो कुरान रोज़ाना पढ़ता है? कुरान पढ़ने के सिलसिले में, कुरान से गफलत बरतने के सिलसिले में इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि दो बातें हो सकती है। सबसे पहली बात, कुरान ना पढ़ना, उसको छोड़ देना, बिल्कुल कुरान को हाथ भी नहीं लगाना। और दूसरा, कुरान जानना, उसके इल्म हासिल करना और उसके ऊपर अमल ना करना, ये भी कुरान को छोड़ने के बराबर है, ये भी कुरान को छोड़ना है। कहते हैं कि कुरान ना पढ़ना और कुरान के ऊपर अमल ना करना, इसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन अज़ाब क़ब्र हमें देगा, कब्र के अंदर हमें सज़ा अल्लाह तबारक व तआला देगा। और दूसरा, नमाज छोड़ देना। आज नमाज तो हमारी ज़िंदगी का इतना ख़राब अमल बन गया है कि हम नमाज एक वक्त का भी नहीं आते हैं पढ़ने। नमाज पढ़ना तो दूर की बात, नमाज पढ़ना तो दूर की बात, नमाज तो पढ़ते नहीं हैं। अजान होती है, हम अपनी बातों में मशगूल होते हैं। अजान हो रही होती है, हम दूसरों की बुराई बयान करने में मशगूल होते हैं। अजान हो रही होती है और हम बुरे काम कर रहे होते हैं। आपको मालूम नहीं कि ये नमाज हम पढ़ते नहीं, और
दूसरों की खामियां निकालने में लगे रहते हैं। नमाज खुद तो पढ़ते नहीं, जो पढ़ते हैं पढ़ाते हैं उसकी भी खामियां बुराई बयान करने में अपने आप को मशगूल रखे रहते हैं। आपको मालूम है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे ख्वाब में दिखाया गया कि आलम बरज़क यानी कब्र के आज़ाब में जो लोग मुब्तला हैं और जिन्हें कब्र के अंदर आज़ाब दिया जा रहा था, बहुत सारे लोग थे और हर एक को अलग अलग आज़ाब दिया जा रहा था, तो मुझे एक ये आज़ाब दिखाया गया कि एक आदमी के सर को पत्थर से मार कर कुचल दिया जा रहा है। एक आदमी के सर को पत्थर से मार मार करके कुचल दिया जा रहा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया ये कौन इंसान है जिसके सर को इस तरह कुचला जा रहा है? तो फरिश्ते ने कहा فَإِنَّهُ يَأْخُذُ الْقُرْآنَ فَيَرْفُضُهُ وَيَنَامُ عَنِ الصَّلَاةِ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि ये वो इंसान है, दुनिया का ये वो बदबख्त इंसान है जो दुनिया के अंदर कुरान एक तो पढ़ता नहीं था और उसे कुरान का इल्म होता था तो उसके ऊपर वो अमल नहीं करता था। وَيَنَامُ عَنِ الصَّلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ और फ़र्ज नमाजों को छोड़ता था, उसके सिलसिले में तसाहुल बरतता था। आज हम खुद भी नमाज नहीं पढ़ते, अपने बच्चों को भी नमाज की तालीम नहीं देते, खुद तो नमाज पढ़ते नहीं, खुद तो बच्चों को तालीम देते नहीं और दूसरों की गीबत करते कि उसकी नमाज अच्छी नहीं, इसकी नमाज अच्छी नहीं, उसकी ये गलत, उसकी ये गलती। ये सब क्या है? पहले अपनी एहतियात बरतो, अपनी जिंदगी को सुधारो, अपनी जिंदगी को अमल से अच्छा बनाओ, कब्र के अजाब से बचने की तैयारी करो, उसके बाद दूसरों के बारे में सोचो, अपनी जिंदगी के बारे में सोचो। और तीसरी चीज़ जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला हमें कब्र के अंदर अजाब देगा वो है झूठ बोलना। क्या? झूठ बोलना। झूठ एक तो सच बात भी अगर किसी के पास आप इस नीयत से बोलते हैं कि दोनों के दरमियान लड़ाई और झगड़े हो तो ये गलत ही है, इस्लाम के अंदर इसकी भी इजाज़त नहीं है। सच्ची बात भी मिसाल के तौर पर किसी के अंदर कोई खामी है और अगर आप इस नीयत से बोलते हैं कि दोनों के दरमियान लड़ाई हो जाए, दोनों के दरमियान नफरत पैदा हो जाए तो ये भी इस्लाम के अंदर बुरी बात है। लेकिन इससे भी बुरी बात ऐसी बातें ला करके दूसरों के सामने बयान करना इस नीयत से कि दूसरों के दरमियान लड़ाई झगड़े हो, फसाद बिगाड़ हो। अगर ऐसी झूठी बातें ला करके आप फैलाते हैं और ये नीयत रखते हैं तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि ये उससे भी ज़्यादा बदतर और उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक और कभी बुरी आदत है। आज हम में से अक्सर के अंदर ये आदत है, अक्सर के अंदर ये चीज़ पाई जाती है झूठ बोलना। झूठ बोल करके क्या करोगे? दूसरों की ज़िंदगी कब तक बर्बाद करोगे? उससे तो आपकी ज़िंदगी बर्बाद होगी, दुनिया भी बर्बाद, आखिरत भी बर्बाद। जिसके बारे में आप झूठ फैलाओगे उसको तो मालूम नहीं, लेकिन वो अपना काम करता हुआ ज़िंदगी के अंदर आगे बढ़ता चला जाएगा, लेकिन आपकी ज़िंदगी इसी झूठी बात के पीछे रहते हुए दुनिया में भी बर्बाद होंगे और आखिरत के अंदर भी, कब्र की ज़िंदगी के अंदर भी आपको पछतावा होगा। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ख्वाब के अंदर मुझे ये भी दिखाया गया जो आलम बरज़ख में अज़ाब दिया जा रहा था कि एक आदमी की ज़बान, उसकी आँखें, ज़बान और उसकी आँखें पूरे खींच करके अल्लाह तबारक तआला, तीन चीज़ें, एक ज़बान है, दूसरा ये जबड़ा है और तीसरी ये आंखें, हर एक को खींच करके अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते उसे गर्दन से बांध दिए हैं। अल्लाह के नबी ने पूछा कि ये कौन इंसान है जिसे इस तरह का अजाब दिया जा रहा है? तो कहा कि ये वही इंसान है जो दुनिया के अंदर अपने घर से निकलता था, जब अपने घर से वो किसी काम के लिए निकलता था तो काम करने के बजाय लोगों के दरमियान झूठी बातें फैलाता था, झूठी बातें करता था, ऐसी झूठी बातें जो झूठी बातें के आसमान तक जाकर के पहुँचती थी। मोहतरम भाइयों, इसीलिए कभी झूठ का सहारा लेना नहीं, कभी झूठ का सहारा लेकर के किसी को बदनाम करने का तरीका इख्तियार नहीं करना, वरना खुद भी बर्बाद होगे, दुनिया भी बर्बाद होगी और आखिरत भी बर्बाद होगी। और सबसे आखिरी तीसरी चौथी चीज़ जिसकी वजह से कब्र के अंदर हमें आज़ाब दिया जाएगा, कब्र के अंदर अल्लाह के फरिश्ते हमें आज़ाब देंगे, वो है ज़िना। वो है ज़िना। आज दुनिया के अंदर फहाशियत, उरियानियत ये पूरी तरह आम हो चुकी है, किसी भी इंसान के अंदर शर्म हया का नाम नहीं, किसी भी इंसान के अंदर गैरत नाम की चीज़ नहीं। हर इंसान शर्म हया से आरी हो करके ऐसे ऐसे अमल करेंगे कि हमें देख करके शर्म आ जाती है, शैतान भी शर्म आ जाता है।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिना को अजाब कब्र के असबाब में से एक सबब बताया कि कब्र के अंदर जिना की वजह से भी इंसान को अजाब दिया जाएगा। इस दुनिया के अंदर थोड़ी सी लज्जत हासिल करने के लिए इंसान हलाल तरीक़ों को इख्तियार करने के बजाय हराम तरीक़े को इख्तियार करके अपनी लज्जत अपनी ख्वाहिशात को मिटाते हैं। याद रखिए, ऐसे लोग जो गलत रास्ते हराम तरीक़े से अपनी ख्वाहिशात की तकमील करते हैं, क़यामत के दिन और कब्र के अंदर अल्लाह तबारक व तआला कैसा आज़ाब देगा। प्यारे नबी फरमाते हैं कि मैंने एक ख्वाब में देखा कि कुछ लोगों को जो आज़ाब दिया जा रहा था कि कुछ मर्द और कुछ औरतें जो कि नंगे हैं और एक तंग जगह में उन्हें बंद कर दिया गया है, एक तंग जगह में उन्हें बंद कर दिया गया है और उस तंग जगह के अंदर से आवाज़ें और चीखों पुकार आ रही है। मैंने झांक करके देखा तो देखा कि उसके अंदर कुछ नंगे मर्द और कुछ नंगे औरतें हैं। मैंने जिब्राइल से पूछा कि ये कौन लोग हैं। जिब्राइल ने मुझसे कहा कि ये वो बदबख्त इंसान है जो दुनिया के अंदर अपनी ख्वाहिशात की तकमील अपनी लज्जत की तकमील हलाल तरीक़े को इख्तियार करके करने के बजाय हराम तरीक़े को इख्तियार करते थे, बाल्फाज़ी दिगर जिनाकारी करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उस तन्नूर के अंदर उन लोगों को जो जलाया जा रहा था वो आग के शोले ऊपर से नहीं बल्कि उसके नीचे से निकल रहा था, वो शोला उसके नीचे से निकल रहा था। अब ज़रा सोचे कि वो शोला उसके नीचे से क्यों निकल रहा था, नीचे से अल्लाह तबारक व तआला आग को क्यों भड़का रहा था। आप सोच सकते हैं कि जो जिना होता है, जो गलत काम होता है, उसकी शुरुआत कहाँ से होती है। इसीलिए कभी भी हलाल तरीक़े का इस्तेमाल कीजिए। अगर ख्वाहिशात की तकमील है, अगर अपनी लज्जत को मुकम्मल करनी है, तो जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हलाल तरीक़े हमारे लिए बनाए हैं उस तरीक़े को इख्तियार कीजिए। मोहतरम भाइयों, ये कुछ असबाब हैं जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला कल अज़ाब क़ब्र हमें देगा, और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसके इख्तियार करने की वजह से हम इन चीज़ों से बच सकते हैं, इस अज़ाब क़ब्र से अपने आप को बचा सकते हैं। दो बातें मैं आपको बोल देता हूँ। सबसे पहली चीज़, सूरतुल मुल्क को हमेशा पढ़ना, सूरतुल मुल्क को हमेशा पढ़ना। कितने लोग हैं जिनको सूरतुल मुल्क मालूम होगा या किस जुज़ के अंदर वो सूरतुल मुल्क है, कितने लोगों को मालूम होगा, किसी को मालूम नहीं होगा इल्ला माशाअल्लाह। सूरतुल मुल्क को पढ़ना हर रात, अगर आप सूरतुल मुल्क को पढ़ करके सोइएगा तो अल्लाह तबारक व तआला आपको अज़ाब क़ब्र से महफूज रखेगा, ये सूरत आपको अज़ाब क़ब्र से बचाएगी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सहाबी कब्रस्तान के ऊपर, कब्रस्तान बोले कब्र के ऊपर खीमा लगा दिए। जब वो खीमा लगा रहे थे, उनको मालूम नहीं था कि ये कब्र है। जब वो खीमा लगा रहे थे यानी टेंट लगा रहे थे, तो अचानक उससे सूरतुल मुल्क पढ़ने की आवाज़ निकलती है। सूरतुल मुल्क पढ़ने की आवाज़ निकली तो वो जाकर के अल्लाह के नबी से बताए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत के बारे में आपने कहा कि हे अल माने हे अल मुंजिया, कि ये माने हैं ये मुंजी है। मतलब क्या, ये अजाब कब्र से बचाने वाली सूरत है, ये अजाब कब्र से महफूज रखने वाली सूरत है। गोया कि अगर हम सूरतुल मुल्क पढ़ेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमें अजाब कब्र से महफूज रखेगा। इसीलिए जुमा के दिन या जुमा की रात का इंसान का इंतकाल होना ये भी अज़ाब क़ब्र से महफूज का एक ज़रिया है। इसी तरह शहीद की, अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में जो लोग शहीद हो जाते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में लड़ते लड़ते जो लोग अपनी जान दे देते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें कल क़यामत के दिन अज़ाब क़ब्र से उन्हें बचाएगा। और इसी तरह सबसे आखिरी चीज़, सरहद पर, इस्लामी जो सरहदें हैं वहाँ पर पहरेदारी देते हुए, वहाँ पर रात गुजारते हुए अगर इंसान इंतकाल कर जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे भी अज़ाब क़ब्र से महफूज रखता है। कहना यह है कि हमें जिंदगी के अंदर अपने आप को सीरियस बनाना है, हमें अपने आप को कब्र और आखिरत के ताल्लुक से फिक्रमंद होना है। आज हमारी जिंदगी पूरी तरह से बर्बाद हो रही है, एक तरफ दूसरे लोग हमें टारगेट बना रहे हैं और दूसरी तरफ हम अपने आप को दुनिया के इन शरारत पसंदों से अपने आप को महफूज रखने के लिए जो आमाल हमें करनी चाहिए हम वो सारे आमाल छोड़ चुके हैं, हम वो सारे काम छोड़ चुके हैं और जोश में आकर के होश होकर के कुछ ऐसे ऐसे काम कर देते हैं जिसकी वजह से सारे लोगों को परेशानी होती है, सारे मुस्लिम कम्युनिटी बदनाम होते हैं, सारे मुसलमान इसके जद में आ जाते हैं। इसीलिए मुसलमानों, कभी भी होश से काम लेना, कभी भी
होश में आकर के कोई भी काम करना, किसी के वरगलाने पर, किसी के भड़काने पर, किसी के जोश दिलाने पर अपने आप को जोश में नहीं लाना है, बल्कि शरीयत जो हमें कहती है, शरीयत जो हमें तालीम देती है और जो रास्ता हमें बताती है, उसी रास्ते से जा करके अपने सारे मामलात को हल करना है। और शरीयत के खिलाफ जाओगे तो शरीयत भी उसकी इजाज़त हमें नहीं देती है। आज हमारे साथ जो कुछ भी हो रहा है, जो भी माहौल बनाया जा रहा है और जो भी माहौल बन रहे हैं और जो इंसान और जो हमारे मुस्लिम नौजवान इज्जत के अंदर आ रहे हैं, ऐसे लोगों को ज़रा सोचना चाहिए और फिक्रमंद होना चाहिए कि हम कहाँ गलती कर रहे हैं, हम कहाँ नबी का उसवा छोड़ रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि बारे इलाह हम तमाम को अज़ाब क़ब्र से बचने और उसके जो असबाब हैं उसको इख्तियार करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को अज़ाब क़ब्र से महफूज रखें। अल्लाह तबारक व तआला इस दुनिया के अंदर जब तक हमें ज़िंदा रखे, ईमान और तौहीद के साथ ज़िंदा रखे, और जब इस दुनिया से उठाए तो अल्लाह तबारक व तआला हमें ईमान और सही अकीदे के साथ उठाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम।